విపక్షాల రాష్టపతి అభ్యర్థి యశ్వంత్ సిన్హాకు బేగంపేట విమానాశ్రయంలో భారీ స్వాగతం లభించింది. ముఖ్యమంత్రి కేసీఆర్ తో పాటు మంత్రులందరూ యశ్వంత్ సిన్హాకు స్వాగతం పలికారు. ఆయన్ను తీసుకుని బేగంపేట విమానాశ్రయం నుంచి ర్యాలీగా జలవిహార్ కు బయలుదేరి వెళ్లారు. తన వాహనంలో తీసుకుని కేసీఆర్ యశ్వంత్ సిన్హాతో బయలుదేరారు. గతంలో ఎన్నడూ లేని విధంగా టీఆర్ఎస్ రాష్టపతి ఎన్నికల సందర్భంగా ర్యాలీ నిర్వహించింది. పల్లా రాజేశ్వర రెడ్డి మాట్లాడుతున్నారు, ఇప్పుడు అలా చూద్దాం. లిఫ్టింగ్ ద రివర్ విచ్ రియల్లీ లిఫ్టెడ్ ద ఆల్మోస్ట్ గోదావరి వాటర్స్ ఫ్రమ్ 100 meters టు 650 meters. ఇట్ నెవర్ హ్యాపెన్ ఇన్ ద హిస్టరీ ఆఫ్ ద ఇరిగేషన్ అక్రాస్ ద వరల్డ్ అండ్ డ్యూ టు దాట్ యాక్చువల్లీ వీఆర్ ఏబుల్ టు గివ్ ఆల్మోస్ట్ 1 lakh acres ఆఫ్ ద వాట్ ఎకర్స్ ఈజ్ నౌ ఇరిగేటెడ్ అండ్ విత్ దాట్ యాక్చువల్లీ వీఆర్ నెంబర్ 1 in the paddy production, number 2 in a actually we are giving the whatever the agriculture income to the nation, we are the number 2. And if you go on, actually we are also doing excellent even the IT, information technology, and also industry, and not at the cost of the welfare. And he has initiated, he has also formulated number of schemes, hundreds of schemes which are helping the needy people of Telangana, which really actually touched the lives and also hearts and souls of the needy Telangana people. Here only I would like to say only one word. He has struck the balance between the development and also the welfare. And here, before concluding, I would like to remind his words. Always he has been telling, he has advising, he firmly believes, he really practices it. He says only one thing, not only to me, to all the leaders who are sitting here. If you want to do something, do it at its immense. Do it at its immense. Even the TRS party support to your candidature is the similar to that kind, sir. You might have already felt it. You might be experiencing it. Definitely, on behalf of the TRS party, we are supporting you. I thank my chief minister for giving me a chance to welcome you all. And also, I invite our visionary Chief Minister, Sri Kalvakuntla Chandrasekhar Rao Garu, to address the gathering. Thank you very much. हमारे देश के राष्ट्रपति चुनाव के लिए चुने गए सम्मानित नेता माननीय यशवंत सिन्हा जी मंच पर उपस्थित टीआरएस पार्टी के लोकसभा के नेता श्री नामा नागेश्वरराव जी राष्ट्रपति चुनाव के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी जो बनी उसके चेयरमैन भूतपूर्व पार्लियामेंट मेंबर श्री सुदेन कुलकर्णी जी माननीय मंत्रीगण माननीय पार्लियामेंट के सदस्य तेलंगाना लेजिस्लेटिव काउंसिल के सदस्य और हमारे तेलंगाना विधानसभा के विधायक भाइयों बहनों मैं आप सबको नमस्कार करता हूं. राजेश्वर रेड्डी के बाद फिर एक बार मैं यशवंत सिन्हा जी का हृदय से
जनता के ओर से, तेलंगाना सरकार के ओर से, हम तमाम के ओर से स्वागत करते हैं इस ऐतिहासिक हैदराबाद शहर में। यशवंत सिन्हा जी एक अच्छे सच्चे टॉल पर्सनालिटी है। उन्होंने अपने करियर एडवोकेट के रूप में स्टार्ट की है, बाद में वो आईएएस अधिकारी भी बने। अधिकारी के रूप में भी कई सेवाएं देश को उपलब्ध कराए। उसके बाद राजनीति में आए और सम्मानित रूप से एक बार वो वित्त मंत्री थे देश के, और एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर भी रह चुके हैं। उसके बाद उनके जो इंसाइट्स थे, जो मंत्रालय वो संभाल रहे थे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी पेरिस में उनको पुरस्कार दिया गया, उनको सम्मानित भी किया गया। ऐसे एक नेता को आज स्वागत करने में हम फख्र महसूस करते हैं। आज हम भाग्यशाली है कि एक अच्छे नेता को अच्छे ढंग से हमने राष्ट्रपति पद के लिए चुना है, और आज हैदराबाद में जब वो आए, हम बड़ी अच्छी तादाद में उनके स्वागत भी किए हैं। इस चीज को लेकर देश के सारे पार्लियामेंटेरियंस को मैं एक अपील करना चाहूंगा। भारत में हमारे लोकतंत्र है, वी हैव ए डेमोक्रेसी इन प्रैक्टिस इन इंडिया। इससे पहले जब वीवी गिरी साहब राष्ट्रपति चुनाव के लिए लड़ रहे थे, उस समय हिंदुस्तान में एक नारा चला कि भाई आत्म प्रबोध से वोट दीजिए, और उसी के अनुसार वीवी गिरी जी का भी जीत हुआ। यह हमारे देश के इतिहास में है। आज मैं सारे भारत के पार्लियामेंटेरियंस को, जितने भी पार्लियामेंट मेंबर्स है, विधायक है, जो भी इस चुनाव के लिए, राष्ट्रपति चुनाव के लिए वोट देने के लायक है, उन सारे भाइयों से, बहनों से मैं अपील करता हूं, तुलना करके देखिए दोनों कैंडिडेट के बीच में, और आपके आत्मा के अनुसार, आत्मा प्रबोध के अनुसार यशवंत सिन्हा जी का तायीद कीजिए। यशवंत जी, मैं दो चार शब्द जरूर कहना चाहूंगा। आशा करते हैं कि आप जीत जाए और देश का मान्यता बढ़े, देश का मान मर्यादा बढ़े। आप जैसे पर्सनालिटी जीतती है, व्यक्तिगत तौर पर आपका तो पर्सनालिटी बढ़ेगा ही, लेकिन देश का मान मर्यादा और बढ़ेगा। लेकिन क्या हो रहा है इस देश में आज? जो कुछ भी हो रहा है गलत हो रहा है, जो कुछ भी किया जा रहा है गलत किया जा रहा है। ऐसे स्थिति में देश को खामोश नहीं रहना चाहिए, आवाज उठाना चाहिए, सबको एकत्रित होना चाहिए, और एक परिवर्तन, परिवर्तन ऐसा वैसा नहीं, एक उच्च गुणवत्ता वाली परिवर्तन। वी नीड टू ब्रिंग इन ए क्वालिटेटिव चेंज इन इंडियन पॉलिटिक्स, इट्स द रिक्वायरमेंट ऑफ द नेशन टुडे। आज के हमारे जो प्रधानमंत्री है, वो आज हैदराबाद आने वाले हैं, दो दिन के लिए यहां रहने वाले हैं। गला फाड़ फाड़ के हमारे खिलाफ बोलने वाले हैं, कोई बात नहीं, लोकतंत्र है, जो जिसके समझ में आए बोले, जो
जिसको कहना है कहे, यही हमारा लोकतंत्र का मान्यता है। हम इतना ही कहना चाहेंगे, माननीय प्रधानमंत्री जी, जिस प्रकार से आप विपक्षी दलों के नेताओं पर गला फाड़ फाड़ के गलत आरोप लगाते हैं, उसी प्रकार से जो संबोधित करने वाले हैदराबाद सभा को, उसमें हमारे प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यह मांग आज आपसे देश कर रहा है। प्रधानमंत्री जी, जब आप पहली बार चुने गए थे, जनता के साथ कई आश्वासन दिए थे, कई प्रॉमिसेस किए थे, एक भी